सबसे बढ़िया जुगाड़ है यो। सस्ता था ट्रैक्टर लो और इस काम पर लगा दो। पुराने ट्रैक्टर को लोडर लगाओ, बढ़िया पैसा कमाओ। ये कितना अच्छा काम कर रहा वही वाह, भाई शाबाश। खोल रहे सर 6-7 बुकेट में भर देगा इसे। इसमें हाँ 5-6 कुंटल कम से कम। उठा अच्छी ऊपर रहा, बहुत हाइट को उठा रहा है। चलो जी ऐसा होगा। तेरी मर्जी हो, वैसे कर लिया हम लाया और मेरा पता लगेगा कहाँ चला पेट्रोल पंप क्या। हाँ होती लगते हैं और मोबिल फिल्टर चाहे मोटरसाइकिल की सर्विस हो चाहे ट्रैक्टर की, सामान पेट्रोल पंप पर से आता। बड़ा